हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। स्वागत है आपका अंजू वेज किचन में। आज हम आपके लिए लाए हैं काढ़ा जो आपको सर्दी खांसी में राहत देगा। ये बहुत ही अच्छा बनता है। ये एकदम से आयुर्वेदिक है। आप इसे इसी तरह से बनाइए और अपने सर्दी खांसी में राहत पाइए। इसके लिए लेंगे हम 2 तेज पत्ता और एक ये अदरक का टुकड़ा, या ये हमने सौंठ ली है। आप इसकी जगह अदरक का टुकड़ा भी ले सकते हो। ये हमने घर पे ही सुखाकर बनाई हुई है। और 4 तुलसी के पत्ते, 8-10 काली मिर्च, 2 दालचीनी के टुकड़े, 2 इलायची। और अब हम इन सब को दरदरा सा कूट लेंगे। कूटने से ये थोड़ा अच्छा बन जाता है। और 1 गिलास पानी का लेंगे। अब हम एक पैन में पानी डाल लेंगे और गैस को ऑन कर देंगे। अब हम इसे हाई फ्लेम पे रख के और जो हमने मसाला कूटा हुआ है वो इसके अंदर डाल देंगे और पानी को बॉईल करने के लिए रख देंगे। ये बहुत ही अच्छा काढ़ा बनता है। आप इसे इसी तरह से बनाइए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आती है तो आप कमेंट बॉक्स में भी हमें बता सकते हो। अगर कमी नज़र आती है तो वो भी बताइए ज़रूर। अब हम पानी उबलने लगा है हमारा। ये देखिए, इस तरह से पानी उबलेगा तो ये खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। हम इसे तब तक पकाएंगे जब तक ये आधा न रह जाए। 1 गिलास का हाफ पानी। अगर आप 2 गिलास पानी डाल रहे हो तो 1 गिलास होना चाहिए। तो इस तरह से हम इसे उबलते रहने देंगे। जब ये इन चीज़ों का सबका इसके अंदर रस आ जाएगा, अब हम इसके अंदर थोड़ा सा नींबू का रस डाल लेंगे। वो आपके लिए ऑप्शनल है। अगर आप डालना चाहे तो डाल सकते हो, अदरवाइज़ नहीं। अब हम इस गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे छान लेंगे। छानने के बाद देखिए आप, ये हमारा बिल्कुल हाफ गिलास रह जाता है। ये हमारा काढ़ा बनकर तैयार है। आप इसे इसी तरह से बनाइए। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आती है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आगे फिर मिलते हैं एक नई और वीडियो के साथ। धन्यवाद।